कोल्ड एंड कफ का प्रॉब्लम बहुत आम है, जिसके चलते चलते और भी बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती हैं। नोज इचिंग, एलर्जी, बालों का सफ़ेद होना, हेयर फॉल और भी बहुत सारी प्रॉब्लम। एलोपैथिक मेडिसिन लेने से ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व तो हो जाती है, लेकिन कुछ समय बाद फिर से शुरू हो जाती है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी एक ऐसी यूनानी मेडिसिन जिससे आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी, जिसमें बड़ों की डोज रहेगी 1 टेबल स्पून सुबह, 1 टेबल स्पून शाम में गुनगुने पानी के साथ, और बच्चों की जो डोज रहेगी 1/4 टेबल स्पून सुबह, 1/4 टेबल स्पून शाम में गुनगुने पानी के साथ में। इस मेडिसिन का नाम है इत्रिफल उस्तु कुद्दूस की, एक यूनानी मेडिसिन है और ये आपको चटनी के फॉर्म में मिलेगी।